हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल राज इलेक्ट्रिक वर्क। दोस्तों, ये प्रेसिंग मशीन है, इससे बाल स्ट्रेट करते हैं, लेकिन ये काम नहीं कर रही है। देखिए, मैं इसमें पावर लगाता हूँ इसके। देखिए, स्विच है इसका, ऑफ हो गया, ये ऑन है, लेकिन इसमें ना तो लाइट जल रही है ना ये गर्म हो रहा है। दोस्तों, इसको यहाँ से खोल लेंगे। दोस्तों, इसे पेचकस से इस तरह से उठा लेंगे। यहाँ पर लॉक होते हैं ये, देखिए इस तरह से निकाल लेते हैं। यहाँ से पेच खोल देते हैं ये वाला। तो ये इसमें लॉक फंसा होता है, इस तरह इसको भी निकाल लेते हैं यहाँ से। निकल जाता है इस तरह से, और ये इस तरह से खुल जाता है। ये यहाँ पर ये स्प्रिंग होती है यहाँ पर लगी हुई। दोस्तों, इसके ये छोटे छोटे पेच हैं, इनको खोल लेंगे, फिर सीरीज से चेक करेंगे हम इसमें क्या कमी है। दोस्तों, इस तरह से पेचकस होता है ये वाला, इसको यहाँ से खोल लेंगे। दोस्तों, इस तरह से इसको ऊपर कर लेंगे। ये लॉक होते हैं यहाँ पर ये वाले, इसको बैक में पीछे को धक्का देना है अपनी तरफ को, तो ये लॉक यहाँ पर फंसा होता है। दोस्तों, यहाँ पर भी इसमें लॉक है, यहाँ पर ये इसको इस तरह से पुश करेंगे, ये इस तरह से बाहर को आ जाता है। ये इस तरह से निकल जाता है। अब हम इसकी लीड चेक कर लेंगे सीरीज से। ये इसकी लीड होती है। दोस्तों, मैंने सीरीज की तार लगा ली है ये। अब हम इसकी लीड को चेक करेंगे। देखिए, पॉइंट तो ठीक से है इसका, ये वाला पॉइंट नहीं बोल रहा है इसका। एक पॉइंट खराब हो गया इस लीड का। दोस्तों, इसको इसी तरह से लगा देंगे। लगा देंगे यहाँ पर, और ये इसका पेच लगा देंगे यहाँ पर। इस पर दिया इसकी। अब इसको एक बार चेक कर लेते हैं। देखिए, मैं इसको ऑन कर रहा हूँ। ओके दोस्तों, इसी तरह से आप भी लीड बदल सकते हैं। दोस्तों, ये स्प्रिंग लगा लेंगे यहाँ पर, और इसको उसी तरह से फिट कर देंगे जिस तरह से हम खोलते हैं इसको। ये इसका लॉक है, ये काला वाला। दोस्तों, इसको पुश कर देंगे इस तरह से, और इधर इसका काला पेच ये यहाँ लगा देंगे। दोस्तों, इसको लॉक को इसी तरह से पुश कर देते हैं। ओके, देखिए मैं इसको पावर लगा रहा हूँ।
ये देखिए ऑन हो गया। देखिए गर्म होने लगा, हीट होने लगा है ये। दोस्तों हमारी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करें। थैंक यू।